बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। दोस्तों ये बाइक है होंडा CG 125 2017 मॉडल। आफ्टर रिस्टोरेशन इसकी ये कंडीशन है, आप देख सकते हैं। और ये बाइक है होंडा CG 125 2008 मॉडल। इस बाइक की भी हमने कंप्लीट रिस्टोरेशन की है। इस बाइक में जो सलेंसर ओरिजिनल आता है वही सलेंसर लगा हुआ है क्रोम वाला, और इस बाइक में जो सलेंसर आता है ब्लैक कलर का आता है, मैट ब्लैक। जो ओरिजिनल सलेंसर है वही लगा हुआ है। इस बाइक के इंजन का हमने थोड़ा बहुत काम किया है, जैसा कि रिंग, टाइमिंग गियर, उसके अलावा हेड के वाल्स और छोटा मोटा काम इंजन का किया है, क्योंकि इसके अलावा इसका इंजन का और कोई काम होने वाला ही नहीं था। और इस बाइक की भी हमने कंप्लीट रिस्टोरेशन की है। इंजन को भी हमने दोबारा से मुकम्मल रिस्टोर किया है। इसके इंजन में जो जो पार्ट्स डैमेज थे वो सारे रिप्लेस हो गए हैं, और जितने भी पार्ट्स डले हैं वो सारे के सारे जेन्युइन डले हैं। होंडा CG 125 2008 मॉडल के ओरिजिनल पार्ट्स ही डले हैं। इसका कनेक्टिंग रॉड, वेट बैरिंग, टाइमिंग गियर, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, रॉकर पिन, रॉकर चीड़ियाँ, जो भी इसके पार्ट्स बेसिक होते हैं इंजन में रिप्लेस होने वाले, वो सारे रिप्लेस हो चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको दोनों बाइक्स का साउंड टेस्ट करवाएंगे कि होंडा CG 125 2008 मॉडल आफ्टर रिस्टोरेशन इसका साउंड किस तरह का है, और होंडा CG 125 2017 मॉडल आफ्टर रिस्टोरेशन इसका साउंड किस तरह का है। सलेंसर का साउंड भी और इंजन का साउंड भी। इसमें आपको ये भी आइडिया हो जाएगा कि क्रोम वाले सलेंसर का साउंड ज़्यादा अच्छा होता है या मैट ब्लैक सलेंसर जो होता है ब्लैक कलर का, उसका साउंड ज़्यादा अच्छा होता है। दोनों का साउंड आप खुद भी अंदाज़ा लगा सकते हैं दोनों में से किस बाइक का साउंड ज़्यादा बेस्ट है। सबसे पहले हम आपको इस बाइक का साउंड टेस्ट करवाते हैं होंडा CG 125 2017 मॉडल का। बिस्मिल्लाह। जी तो दोस्तों आपने साउंड सुना होंडा CG 125 2017 मॉडल ब्लैक कलर सलेंसर का। अभी हम आपको होंडा CG 125 2008 मॉडल वाइट कलर जो क्रोम कलर का सलेंसर होता है उसका साउंड भी अभी टेस्ट करवा देते हैं। हम आपको होंडा CG 125 2008 मॉडल क्रोम कलर सलेंसर का साउंड टेस्ट करवाते हैं। 2017 मॉडल का साउंड तो आपने सुन लिया था, अभी इसका साउंड भी आपने चेक करना है और कॉमेंट्स में ज़रूर बताना है कि इन दोनों में से आपको कौन सी बाइक का साउंड ज़्यादा अच्छा लगे। दोस्तों आपने दोनों बाइक्स का साउंड सुना। अब आपको कौन सी बाइक का साउंड ज़्यादा अच्छा लगा है कमेंट्स में आपने ज़रूर बताना है। इस बाइक का हमने मुकम्मल इंजन किया था, हो सकता है आपको इस बाइक का साउंड ज़्यादा अच्छा लगे। इस बाइक का इंजन का मुकम्मल काम नहीं किया गया, ये ज़्यादातर जेन्युइन कंडीशन में ही है। इसका साउंड आपको कैसा लगा ये भी आपने ज़रूर बताना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।